बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम अल्लाकम बीबर क्या हाल है ठीक हो है उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे तो आज मैं लेके आई हूँ रेसिपी वो है बहुत ही ज़बरदस्त मज़ेदार ये जटपट सी बन जाने वाली पराठे की फ्रोज़न पराठा बनाऊँगी मैं तो ये मैंने ले ले लिया है चार कप आटा ज्यादा भी ले सकते हैं लेकिन मैंने आटा लिया है तो अब इसके अंदर नमक डाल देंगे वन टी स्पून ये थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ये दो चम्मच मैंने ऑयल के डाल दिए अब ये दही ले लिया मैंने आधा कप तो इसको मेल्ट करके ऐसे थोड़ा सा फेंट लेंगे चम्मच की मदद से ठंडा नहीं डालना आपने तो ये मैंने दही डाल दिया अब इसको मिक्स कर लूँगी दही और मैदे को तो ये पानी ले लिया है मैंने ये पांच मिनट हो गया है आटा घूमते घूमते ये देर तो अब इसको ये एक बॉल में निकाल लेते हैं और इसके ऊपर लगाते हैं ऑयल खुश ना जमे अब इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे रखते हैं ये मैंने तेल रख दिया ऊपर अब डाल देंगे इसमें प्याज नहर देखें प्याज को हल्का हल्का कलर आना शुरू हो गया तैरा होना शुरू हो गया अब थोड़ा सा और कर लेंगे तो ये हम ले लेंगे आटा जो हमने गूंद के रखा है तो ये थोड़ा सा आटा छिड़क लूँगी मैं ऐसे करके तो अब इसको निकालूँगी, तो अब ये पेड़े बना लूंगी मैं ऐसे करके ये ना पेड़ा लेते हैं कितनी रोटी बनाते हैं लेकिन मैं इतनी बनाती हूँ को, को तो अब लगा लेंगे घी घी को मैंने मेल्ट कर लिया तो इस तरह बुरश की मदद से ये लगा लेंगी मैं तो ये कुटी हुई लाल मिर्च ये छिड़क देनी है ऊपर से ऐसे करके और तो ये जो हमने प्याज फ्राई की है ये ऊपर से लगा देंगे आप कच्ची भी लगा सकते हैं कच्ची से इतना टेस्ट नहीं आएगा जितना फ्राई से आएगा लगानी हो तो फ्रोज़न पराठा नहीं उसी वक्त बना के तो इस्तेमाल कर लें ये लगा लेंगे सबज धनिया के पत्ते अब इसके ऊपर ये रोटी लगा देंगे ये मैंने पहले से बना के रखी हुई थी तो अब आधे आधे इंच से ये काट लेंगे ऐसे करके तो ये हमें रोड बना देंगे इस तरह करके इस तरह तो ये देखें पेड़े हमारे सारे तैयार हो गए इतना मोटा रखना है हमने रोटी से थोड़ा मोटा रखेंगे करके नीचे से छापर बिछा लेंगे और उसके ऊपर ये रख देंगे और उसके ऊपर फिर एक पिछापर रखेंगे इस तरह करके तो ये हम ले लेंगे उधर रखेंगे इस तरह से अब इसको फ्रिज के दरा दे गए। ये मैंने पराठे रखे हुए थे माशाल्लाह से जबरदस्त ये मैंने दो नहरादा निकाल के रख लिया ये देखें को मैंने रख दिया अब इसके ऊपर थोड़ा लगा लेंगे। और ये देखें फिर ये अपनी शक्ल में आ गया है इसमें लहरा होने रहेंगे। देखे, से, देखे ना, इसके लच्छे नजर आ रहे हैं ना अभी माशाल्लाह से जबरदस्त कितना मजे का और प्यारा एक दफा तो रखेंगे चम्मच एक दफा तो रखेंगे किनसा बुलबुले इनकी परत खुल जाएगी ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही जबरदस्त ये अच्छा पराठा फ्रोजन पराठा बहुत ही मजे का ये फ्राई प्याज पराठा तो आप जल्दी जल्दी न खा लें सारी टाइम जब भी थोड़े से वक्त में भी ये बन जाते हैं तो वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कर दें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी हर वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे मिलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़